तो दोस्तों अब हमारे पास फायर ब्रिगेड आ चुकी है और अब हमें फायर ब्रिगेड को तैयार करना है। तो चलिए इसकी भी हम धुलाई कर देते हैं। टिक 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 टिक। वाह, ये देखिए नज़ारा बच्चे लोगों, फायर ब्रिगेड बिल्कुल कैसे तैयार हो चुकी है। वैसे तो फायर ब्रिगेड में ही पानी की कमी नहीं है, पर दोस्तों गंदी तो हर चीज़ होती है और सर्विस करवाना हमारा काम है। तो चलिए दोस्तों अब इसको थोड़ा आगे से भी सफाई कर देते हैं। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो, ये देखिए बिल्कुल कैसे लग्जरी तैयार हो चुकी है। तो देखिए दोस्तों फायर ब्रिगेड बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब इसको ले चलते हैं और यहीं पे खड़ा कर देते हैं। देखिए दोस्तों सारे व्हीकल सफाई के बाद कितने अच्छे लग रहे हैं सर्विस होने के बाद। ओ नो, ये क्या, बुलडोज़र में तो पानी कम पड़ गया है। तो चलिए हम इस पहले बुलडोज़र से इसको धुलाई कर देते हैं। वाह, ओ नो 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 नो। तो चलिए दोस्तों अब और पानी भर के लाते हैं बुलडोज़र में। टिक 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 टिक। वाह, ये हमारा बुलडोज़र आ चुका है। तो चलिए दोस्तों अब ऑटो की बारी है। ऑटो को भी बड़े अच्छे से साफ़ करना होगा क्योंकि ये ऑटो हमारे बहुत काम आता है। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो, ये देखिए क्या लिख रखा है, हॉर्न नॉट ओके प्लीज़। तो कृपया जगह मिलने पर साइड दी जाएगी। कितनी अच्छी लाइन लिखी हुई है भैया ने। तो चलिए दोस्तों हमारा ऑटो भी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसको भी हम लाइन में लगा देते हैं। वाह, क्या बात है बच्चे लोगों। टिक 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 टिक। ओ नो, ये क्या, फिर से एम्बुलेंस आ चुकी है। ओ नो, पिकॉक, ये देखिए पिकॉक कैसी वॉइस निकाल रहा है। तो चलिए दोस्तों अब एम्बुलेंस की बारी है सफाई की। तो एम्बुलेंस को भी बड़े आसानी से सर्विस करनी होगी हमें क्योंकि बहुत महंगी आती है एम्बुलेंस बच्चे लोगों। टिक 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 टिक। इसमें मरीज को ले जाया जाता है, इसमें गंदगी बहुत ज़्यादा हो जाती है। चलिए दोस्तों ये देखो एम्बुलेंस बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, चारों तरफ से इसकी सफाई भी हो चुकी है और ये एम्बुलेंस बिल्कुल साफ़ सुथरी हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं और एम्बुलेंस को लेके चलते हैं। वाह, चलो भैया यहीं पे खड़ी रहने दो। तो ये देखिए दोस्तों बिल्कुल एक क्लीन हो गए हैं हमारे सारे व्हीकल सफाई के बाद। तो चलते हैं देखते हैं इसके बाद किसकी बारी आती है। ओ नो, ये क्या, HMT ट्रैक्टर आ गया है। चलिए इस वाटर टैंकर की भी हम धुलाई कर देते हैं आज। टिक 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 टिक। वाह, ये देखिए बच्चों कितना शानदार और कितना छोटा ट्रैक्टर है और जितना छोटा होता है उतना ही नटखट भी होता है। वाह, ओ नो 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 नो, ये तो आगे से भी उठता है दोस्तों। चलिए भैया इसको बैक लो, इसकी इधर से भी सफाई करनी बाकी है। ड्रिन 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 ड्रिन। तो चलिए दोस्तों अब इस वाटर टैंकर की धुलाई हो चुकी है। अब ट्रैक्टर की बारी है और ट्रैक्टर को बड़े अच्छे से हमने बिल्कुल क्लीन कर दिया है। तो चलिए थोड़ा पानी इसके ऊपर भी डाल देते हैं। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो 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 नो, ये देखिए बुलडोज़र बाबा कैसे धुलाई करते हैं। तो चलिए दोस्तों ये छोटा वाला बुलडोज़र भी हमारा तैयार हो चुका है। टिक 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 टिक। वाह, और अब इसके बाद बारी आती है, देखते हैं क्या व्हीकल आया है। ओ नो, क्रेटा, हमारी सबसे फेवरेट गाड़ी क्रेटा आ चुकी है धुलाई के लिए। तो चलिए अब हमें क्रेटा की धुलाई करनी है। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो, क्या बात है। चलो थोड़ा पानी भी डाल देते हैं क्रेटा के ऊपर, बरसात का मौसम हो रहा है। चलिए चलिए, ये देखिए टायर कितने गंदे हो रहे हैं दोस्तों इसके। वाह, ये देखिए बच्चे लोगों बिल्कुल एकदम सफाई होके क्लियर हो चुकी है।
वाह, कितनी सुंदर क्रेटा गाड़ी तैयार हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, इसको भी हम लाइन में खड़ा कर देते हैं और इसके बाद देखते हैं कौन आया है हमारे पास धुलाई के लिए। ओ नो, जेसीबी रोलर। तो चलिए आज इसकी भी हम धुलाई कर देते हैं। टिक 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 टिक। वाह, क्या नज़ारा है बच्चे लोगों, देखिए। आज हम आपको बहुत सारे व्हीकल्स दिखाने वाले हैं और उनकी धुलाई और सर्विस भी करने वाले हैं। ये देखिए कितना गंदा हो रहा है बुलडोज़र बाबा। ये कभी सर्विस नहीं करवाते हैं, इनको सिर्फ पैसे से काम है, ये चलाने में ध्यान रखते हैं। देखिए दोस्तों, बिल्कुल बुलडोज़र कैसे सफाई होके तैयार हो चुका है। वाह, नो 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 नो। ये देखिए बच्चे लोगों, कैसे बुलडोज़र तैयार हो गया है सफाई होके। चलिए इसके ऊपर थोड़ा पानी भी डाल देते हैं। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो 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 नो। ये देखिए बुलडोज़र बाबा कैसे पानी डाल रहे हैं जेसीबी मशीन के ऊपर। तो चलिए दोस्तों, टिक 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 टिक। वाह, ओ नो। तो चलिए दोस्तों, अब इसको खड़ा कर देते हैं। बुड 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 बुड। ओ नो, बुलेट। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस बुलेट की भी धुलाई कर देते हैं बड़े अच्छे से। ये भी काफ़ी दिन हो गए इसकी सर्विस करवाए हुए और ये बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है दोस्तों। देखिए इसकी कंडीशंस कैसी हो रही है। तो ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल बुलेट तैयार हो चुकी है। ड्रुन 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 ड्रुन, बुड़ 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 बुड़। देखिए पानी के अंदर कैसी चलती है बुलेट। वाह, ओ नो, ये क्या, गदर फिल्म वाला ट्रक भी हमारे पास धुलाई के लिए आ गया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसकी भी धुलाई कर देते हैं। और ये कितना शानदार ट्रक है, देखिए कितना अच्छा ट्रक है बच्चे लोगों। टिक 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 टिक। चलिए इसके अंदर थोड़ा पानी डालिए बुलडोज़र वाले भैया, इसके अंदर से भी हम धुलाई करने वाले हैं। टिक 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 टिक। वाह, ओ नो, कितनी गंदगी हो रही है। तो देखिए दोस्तों, कैसे गंदा हो रहा है ये बुलडोज़र। अब ये धुलाई के बाद बिल्कुल तैयार हो चुका है। और देखिए, वाह, ओ नो, क्या बात है बच्चे लोगों। टिक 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 टिक। ओ नो, ये अब क्या आ गया, फिर से वाटर इको टैंकर आ गया है। चलिए दोस्तों, इसकी भी हम धुलाई कर देते हैं और ब्रश से बड़े अच्छे से इसकी सफाई मार देते हैं। फिर इसकी धुलाई करेंगे, वॉशिंग करेंगे इसकी सरफ लगा के और इसको बिल्कुल नीट एंड क्लीन तैयार करेंगे दोस्तों। तो ये सफाई हो चुकी है और तैयार हो चुका है दोस्तों। तो चलिए इसको भी हम यहीं पे खड़ा कर देते हैं। ओ नो, ये क्या, चिंका की केयूवी कार आ गई है हमारे पास तो धुलाई के लिए। तो चलिए आज हम इसकी भी धुलाई करने वाले हैं। टिक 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 टिक। वाह, क्या बात है बच्चे लोगों, देखिए ये भी बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है। कैसी इसकी कंडीशंस हो रही है, लेकिन हमें इस पे ऊपर पानी डालना होगा थोड़ा सा दोस्तों। टिक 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 टिक। वाह, तो चलिए दोस्तों, हमने इसके ऊपर पानी डाल दिया है। फाइनली गाइस, अब इसकी सफाई होने जा रही है और कितनी शानदार गाड़ी है। ओ नो, बुलडोज़र बाबा और पानी लेके आ गए, क्या बात है। बुलडोज़र बाबा तो टाइम ही नहीं लगाते पानी लाने के लिए। तो देखिए बच्चों, कैसे इसकी सफाई हो गई और ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है। चलिए थोड़ी पीछे से भी सफाई कर देते हैं। ओ नो, कितनी मिट्टी छाई हुई है। तो ये दोस्तों देखिए, सब चलाने से काम रखते हैं, सफाई कोई करता नहीं है इनकी। अरे बुलडोज़र बाबा, पानी इधर लेके आओ। टिक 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 टिक। वाह, तो ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल एकदम नीट एंड क्लीन रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों, अब हमारी केयूवी कार देखिए, हम आपको दिखाते हैं नज़ारा, कितनी शानदार और कैसे तैयार हो चुकी है। ओह नो, ये क्या, कितना बड़ा ट्रक आ गया है, इसमें तो बहुत सारा पानी चाहिए। चलिए फिर भी हम घबराते नहीं हैं और इसकी भी हम सफाई कर देते हैं।
चलो चलो फटाफट करो, फटाफट, टाइम नहीं लगना चाहिए दोस्तों, हमारे पास टाइम बहुत कम है क्योंकि हमें और भी व्हीकलों को धुलाई करनी है। टिक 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 टिक, वाह, ओ नो। चलिए चलिए दोस्तों, फटाफट से सफाई करिए इसकी। और ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है दोस्तों। चलिए टिक टिक टिक, वाह, फटाफट से घुमाइए भैया। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल कैसे तैयार हो चुका है। वाह, ओ नो, ये क्या, इसके अंदर भी मिट्टी छाई हुई है। बुलडोज़र वाले भैया से चलो इसके अंदर पानी डलवाते हैं। वाह, ये देखिए अंदर कितनी सारी मिट्टी छाई हुई है और बुलडोज़र भैया ने अंदर भी पानी डाल दिया है। बुलडोज़र वाले भैया तो बहुत ही अच्छे आदमी हैं। तो ये देखिए अब ये बिल्कुल अंदर से भी साफ़ हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अब इसको पुश करके खोल देते हैं और इसका पानी हम बाहर निकाल देते हैं। वाह, तो ये देखिए दोस्तों, ओ नो, ये क्या, इसमें तो इधर भी मिट्टी छाई हुई है, अभी तो बहुत सारी मिट्टी बाकी है। तो ये लो दोस्तों, अब इसकी फाइनली सफाई हो चुकी है और अब ये तैयार हो गया है। क्या बात है बच्चे लोगों, देखिए